नमस्कार दोस्तों, हमारा मेडिसिन इन्फॉर्मेशन यूट्यूब चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों को कुछ इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ चेरिकफ एलएस सिरप के बारे में और उसका बेनिफिट्स, साइड इफ़ेक्ट्स, अवॉइड और यूजेस के बारे में। लेकिन सबसे पहले आपको याद दिलाता हूँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो इस वीडियो को देखने के बाद ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। चेरिकफ एलएस सिरप 100 ml बोतल में आता है और इसका MRP 77 रुपीज़ है और ये सन फार्मा कंपनी का है। तो दोस्तों अब बात करते हैं चेरिकफ एलएस सिरप की बेनिफिट्स के बारे में, यानी कि फ़ायदे के बारे में। अगर आपको खांसी है तो आप इस मेडिसिन ले सकते हैं। अगर आपको सांस की तकलीफ़ है यानी कि सांस लेने में कठिनाई है तो आप इस मेडिसिन ले सकते हैं। और अगर आपको सीने में जरकन है तो आप इस मेडिसिन ले सकते हैं। अगर आपको कफ है और इसका साथ में कस है तो आप इस मेडिसिन ले सकते हैं, यानी कि बलगम के साथ खांसी है तो आप इस मेडिसिन ले सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं चेरिकफ एलएस सिरप की साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। पेट दर्द हो सकता है, सिर दर्द हो सकता है, दिल की धड़कन हो सकता है। अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो आप डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसका अवॉइड के बारे में। दोस्तों याद रखना, ठंडी से दूर रहना। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसका यूजेस के बारे में, यानी कि सेवन के बारे में। अगर आप 18 साल से ऊपर है तो आप 2 चम्मच करके 3 टाइम खाना खाने के बाद ले सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि हमारा अगली वीडियो आपके पास तुरंत पहुंच जाए।